हे गाइस, आज हमारे सामने आ गया है बहुत ही अनोखा नेक बैंड जो है बोट की तरफ से। चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये है बोट रॉकर्स 330 ANC लीव द साउंड। तो ये आता है ENX टेक्नोलॉजी के साथ। टोटल प्ले टाइम इसका 24 आवर्स है। एसएफ चार्ज है और ब्लूटूथ 5.2, इंस्टेंट वॉइस असिस्टेंट, पावर सेव मोड एंड मैग्नेटिक बर्ड्स। सो यहाँ पर स्पेशल फीचर इसका डायरेक्ट ऑप्टियो है, क्रिस्टल बायोनिक साउंड है, ANC 25 डेसिबल्स तक है। चलिए इसको ओपन करते हैं। A few moments later. $2,000 later. बोट इस बार बहुत ही बढ़िया पैकिंग लेकर आया है मैग्नेटिक बॉक्स के साथ। और यहाँ पर ओपन करते हुए लिखा है, यू हैव जस्ट अनबॉक्स द फ्यूचर ऑफ ऑडियो विद एशियाज फर्स्ट नेक बैंड पावर्ड बाय डिरैक। ट्यून इन एंड डाइव इनटू अ होल न्यू वर्ल्ड ऑफ रिचर वोकल्स एंड डीपर बैस। और यहाँ पर लिखा है क्रिस्टल बायोनिक साउंड एंड ऑडियो प्रोसेसिंग फीचर दैट एलिवेट्स योर लिसनिंग एक्सपीरियंस। नाइस, बहुत ही बढ़िया कलर में ये मिला है। तो इसको साइड पर रखते हैं और देखते हैं अदर कंटेंट्स। यहाँ पर है USB to C और ये है एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स। This neckband comes with 4 buttons, which is 1 for ANC and 3 other for multifunctional, which is volume up and down and track changes and multifunctional. So let's turn on this with the multifunctional button, which is in center, which is also used to change the modes to crystal bionic sound. So this comes with a 5.2 Bluetooth variant, so instant pairing is available. So let's test some of the music. So finally, after testing this neckband, I'm really surprised that Boat has come up with the best ever neckband. So इसका जो क्वालिटी एक हमको डिरैक ऑप्टियो का क्रिस्टल साउंड देता है, जो एक बहुत ही बढ़िया साउंड एक्सपीरियंस होता है। और साथ ही साथ अगर हम ANC मोड को ऑन करेंगे तो और भी बढ़िया, आपको बाहर के कोई भी साउंड सुनने नहीं आएंगे। तो गाइस, इसी के साथ हम अपना अनबॉक्सिंग ख़त्म करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड द प्रोडक्ट लिंक इज़ इन डिस्क्रिप्शन।